आज का मौसम। आजा गुट्टू ले भांदे ने कैप सूंघ रहे हो। अरे छोटे तो प्लीज। मुझे दिखाना है ना दूध निकालते हुए। मम्मी चल गया। हाँ ठीक है चलो चलो। बटन दबा दूं क्या? नहीं दबाना चल चलो। सरकाओ। 4 1 2 5। 1 2 के बाद 5 आता है क्या? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। मम्मी हो गया 10 आ गया। दबा दूं? पापा को दे दे। दबा दिया। दबा दूं क्या? देखिए खुश के ना दिखाओ जेब में डाल दो। लगातार बनाओ ना 10 सेकंड चल रहा है वो। ऐसे रखो इसको। ऐसे नहीं सीधो ही। हाँ बस मामा देखना चाहिए ना। ये मम्मी और बकरी को दूध काट लो ना फटाफट काम चलता है। हाय दोस्तों आपका हमारे नाम से है। बंटो का ले होगा बाल्टी ले हमारी लो मम्मी ना। दूध काट रही है और गाय उसको लात में दे रही है। क्या बोल रहे हो? कहानी सुना रहा हूँ। एक मम्मी दूध काट रही है ना और एक गाय मम्मी को लात दे रही है। फोन का ही लेना नहीं है गुट्टू। नहीं बिका ये मान जा गलत बात। बैड मैनर्स। ओके मामा। हमें पास से नहीं दिख रहा दूध को भी देख रहा है। गुड गर्ल आपको तो बना ना आगे परफेक्ट हो गया। मैं फटाफट निकाल देती हूँ। तो जमा के फिर जाइए। मम्मी दबा दूं क्या? नहीं चलने दो अच्छे से दिखना चाहिए हाथ। खड़े हो दोनों। चप कट जा रही है। मम्मी दूध काट रही है और गाय लात दे रही है। नहीं बेटा अगर मुझे गाय लात की मारेगी तो मेरे दर्द नहीं होगा। भाईरा फोन खराब नहीं करते गुट्टू। वीडियो खराब हो रहा है ऐसे। आज को वार है चूहे को बुखार। गुट्टू फोन को सीधा ही रखना है बेटा। ऐसे बैड मैनर्स। मम्मी की बात। और फोन रख बंद कर फोन। बंद कर दे फोन। चल जा पापा को बुला के ला। पापा मम्मी गाय ने मम्मी को मारा और दूध उड़ा दिया। जा बोल क्या। फोन रख दे बंद करके। दबा दे बटन इधर।